वेलकम गाइस, आई एम ऑन द वे देवकुंड वाटरफॉल। हमारे अविनाश भाई थक गया है कल से रात को 2 बजे सो के सुबह कितने बजे उठा भाई? 6:30 बजे उठा है, लेकिन झूठ बोल रहा है एक्चुअली। वो 7 बजे 8 बजे उठा है, शायद 7 बजे तो उठा होगा, राइट ना? देखो ऑन द वे, वाह क्या सुपर्ब रोड है। आगे से भी देख लीजिए। फिलहाल कैमरा रोटेट करना पड़ेगा। खड्डे में आ गए थे। रोड पण छान आहे ना, एक मिनिट तर होऊ दे।